दो मस्त अलार्म गैजेट बताता हूँ जो कि उनके लिए है जिन्हें सुबह उठने में काफी आलस आता है। सबसे पहले आता है ये वाला प्रोजेक्टर अलार्म, जिसके अंदर काफी सारी बटन दिए हुए हैं और इसके ऊपर के साइड एक प्रोजेक्टर लगा हुआ है। इसके स्क्रीन में आप टाइम और टेम्परेचर दोनों को देख सकते हो और इसके प्रोजेक्टर के कारण आप टाइम को लेटे लेटे अंधेरे में भी देख सकते हो। और नंबर 1 पे आता है ये वाला नॉटी अलार्म, जिसके अंदर बस बैटरी डाल के टाइम को सेट कर देना है। फिर जैसे ही टाइम कंप्लीट होगा ये अलार्म चिल्लाने के साथ साथ भागना भी शुरू कर देगा, क्योंकि इसके अंदर 2 पहिए भी लगे हुए हैं और ये तब तक चिल्लाएगा जब तक कि आप उठ के इसको बंद नहीं कर देते। और सच में इसकी साउंड इतनी तेज है कि ये भैंसे को भी जगा दे।